ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਣ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਉਹ ਅਧਿਆਤਮਿਕ ਸਥਲ ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਦੁਨੀਆ ਨਤਮਸਤਕ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਪੂਰੇ ਦੇਸ਼ ਤੋਂ ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਸ੍ਰੀ ਨਗਲੀ ਨਿਵਾਸੀ ਭਗਵਾਨ ਕੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਸੰਗਤਾਂ ਪਹੁੰਚੀਆਂ। ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਦਿੱਲੀ ਹਰਿਦੁਆਰ ਰੋਡ ਤੇ ਇਹ ਸ੍ਰੀ ਨਗਲੀ ਸਾਹਿਬ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਸਵਾਮੀ ਜੀ ਦੀ ਸਮਾਧੀ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਆ ਕੇ ਸੰਗਤ ਨਤਮਸਤਕ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਔਰ ਹਰ ਭਗਤ ਦੀ ਇੱਥੇ ਮਨੋਕਾਮਨਾ ਪੂਰਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਆਜ ਸਰੂਪ ਦਰਸ਼ਨ ਦੇ ਇੱਥੇ ਕਥਾ ਕੀਤੀ ਗਈ ਜਿਹੜਾ ਉਸਕਾ ਸਮਾਪਨ ਹੋਇਆ, ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੂਰੇ ਦੇਸ਼ ਤੋਂ ਸੰਤ ਮਹਾਤਮਾ ਔਰ ਸੰਗਤ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚੀ ਸੀ। ਹਰੇਕ ਨੇ ਇੱਥੇ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦਾ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਹਾਸਲ ਕੀਤਾ। ਹਰ ਭਗਤ ਦੀ ਇੱਥੇ ਝੋਲੀ ਭਰਦੀ ਹੈ, ਕੋਈ ਵੀ ਭਗਤ ਇੱਥੋਂ ਖਾਲੀ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ। ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਹਰ ਕੋਨੇ ਤੋਂ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਸੰਗਤ ਮੱਥਾ ਟੇਕਦੀ ਹੈ। ਅੱਜ ਸ੍ਰੀ ਸਰੂਪ ਦਰਸ਼ਨ ਦੀ ਜੋ ਕਥਾ ਨਿਰੰਤਰ 11 ਸਤੰਬਰ ਤੋਂ ਚੱਲ ਰਹੀ ਸੀ, ਅੱਜ ਉਸਦਾ ਹਵਨ ਯੱਗ ਵਿਧੀ ਵਿਧਾਨ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਉਹ ਸੰਪੰਨ ਹੋਇਆ। ਅੱਜ ਆਪ ਦੇਖ ਰਹੇ ਇਤਨਾ ਸੰਤ ਸਮਾਜ ਔਰ ਇਹ ਸਭ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਆਸ਼ਿਕ ਯਹਾਂ ਪਰ ਆਏ ਹੋਏ ਹੈ, ਉਨਕੇ ਦੀਵਾਨੇ ਹੈ ਔਰ ਸਭੀ ਉਸੀ ਸਾਧਨਾ ਜੈਸੇ ਹਮਾਰੇ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਇਸ ਪਥ ਪਰ ਚਲੇ, ਉਸਕਾ ਸੰਦੇਸ਼ ਲੈ ਕਰਕੇ ਦਿਨ ਦਿਨ ਤੱਕ ਜਾ ਰਹੇ ਔਰ ਸਭੀ ਕੋ ਯਹੀ ਹੈ ਕਿ ਸਭੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਦਰਸ਼ਨ ਕਾ ਸਵਾਧਿਆਇ ਕਰੇ, ਪਠਨ ਪਾਠਨ ਕਰੇ, ਜਿਸਸੇ ਆਪ ਲੋਗੋਂ ਕੇ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਸਵਰੂਪ ਲੀਲਾ ਦੀ ਕਥਾ ਹੋਈ ਔਰ ਬਹੁਤ ਦੂਰ ਦੂਰ ਤੋਂ ਵਿਦੇਸ਼ ਤੋਂ ਹਰਿਆਣਾ, ਪੰਜਾਬ, ਹਿਮਾਚਲ, ਯੂਪੀ ਸਭ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਇਸ ਕਥਾ ਨੂੰ ਸ਼੍ਰਵਣ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਸਭ ਸੰਗਤਾਂ ਬਹੁਤ ਦੂਰ ਦੂਰ ਤੋਂ ਆਈਆਂ। ਸ਼੍ਰੀ ਨੰਗਲੀ ਨਿਵਾਸੀ ਭਗਵਾਨ ਜੀ ਦੀ ਸਵਰੂਪ ਲੀਲਾ ਜਨਮ ਤੋਂ ਲੈ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਗੇਂਦਾ ਰਾਮ ਜੀ ਦੇ ਭਗਤ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਰੀਰ ਦਾ ਤਿਆਗ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਉਸ ਮਹਿਮਾ ਨੂੰ ਲੈ ਕਰਕੇ ਪ੍ਰਭੂ ਨੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੀਲਾ ਕੀਤੀ। ਚਕੌੜੀ 'ਚ ਜਨਮ ਲਿਆ ਔਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ 'ਚੋਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੀਲਾ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਆਏ ਔਰ ਇਸ ਯੂਪੀ ਦੀ ਧਰਤੀ ਨੂੰ ਔਰ ਨੰਗਲੀ ਦੀ ਤੀਰਥ ਨੂੰ ਇਸਨੂੰ ਤੀਰਥ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ। ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਕਾ ਸੰਦੇਸ਼ ਸੂਤਰੇ ਮਣੀ ਗਣਾਈਵ, ਜੈਸੇ ਸੂਤਰ ਮੇ ਮਣਕੇ ਹੈ ਔਰ ਮਣਕੋ ਮੇ ਸੂਤਰ ਹੈ, ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਆਪ ਆਲੋਕ ਰੂਪ ਮੇ ਔਰ ਮਣਕੇ ਰੂਪ ਮੇ ਸਭ ਸੰਤ ਸਮਾਜ ਨੇ ਇੱਕ ਸੰਗਠਨ ਦਿਖਾਤੇ ਹੋਏ, ਇੱਕ ਜੁੱਟ ਹੋਤੇ ਹੋਏ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਕੀ ਮਹਿਮਾ ਗਾਈ ਹੈ। ਕਹਤੇ ਨਾ ਗੁਰੂ ਕੀ ਮਹਿਮਾ ਸਭ ਮਿਲਗਾਓ ਔਰ ਅਭਿਮਾਨ ਕੋ ਦੂਰ ਹਟਾਓ, ਪ੍ਰੇਮ ਕੀ ਨਦੀਆਂ ਖੂਬ ਬਹਾਓ, ਜੋੜ ਕਰ ਕਹੇ ਚੰਦ ਆਨੰਦ। ਔਰ ਕਹਤੇ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਕੀ ਸਭੀ ਮਿਲ ਕਰਕੇ ਮਹਿਮਾ ਕਰੇ ਔਰ ਕਹਤੇ ਪ੍ਰੇਮ ਕੀ ਇਹ ਜੋ ਪ੍ਰੇਮ ਕੀ ਅਥਾਂ ਗੰਗਾ ਬਹਿ ਰਹੀ ਥੀ, ਸਭੀ ਸ਼ਰਧਾਲੂਓ ਨੇ ਗਿਆਨ ਰੂਪੀ ਗੰਗਾ ਮੇਂ ਡੁਬਕੀ ਲਗਾਈ। ਇਹ ਇੱਕ ਸਪਤਾਹ ਮੇਂ ਸੰਗਤ ਮੁਝੇ ਲਗਤਾ ਹੈ ਕਿ ਲਾਖੋਂ ਕੇ ਹਿਸਾਬ ਸੇ ਤੋ ਸੰਗਤੋਂ ਨੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕੀਏ ਔਰ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਕੀ ਪਾਵਨ ਲੀਲਾਓਂ ਕੋ ਸ਼੍ਰਵਣ ਕੀਆ। ਜੋ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਹਮੇ ਸੰਤ ਮਾਰਗ ਦਰਸ਼ਾਇਆ, ਜਿਸ ਮਾਰਗ ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਚੱਲਣਾ ਹਮੇ ਸਿਖਾਇਆ, ਜੇ ਗ੍ਰੰਥ ਹਮੇ ਜੇ ਪ੍ਰੇਰਨਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕਿ ਮਾਨਵ ਜੀਵਨ ਅਨਮੋਲ ਹੈ ਔਰ ਇਸ ਹਮ ਜੀਵਨ ਕੋ ਜਾਣੇ, ਇਸ ਜੀਵਨ ਕੋ ਪਹਿਚਾਨੇ ਔਰ ਇਸ ਜੀਵਨ ਕੋ ਜਾਣੇ ਕੇ ਲੀਏ ਪੂਜੀਏ ਸਵਾਮੀ ਸਰਵੇਸ਼ਵਾਨੰਦ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਲੋਕ ਕਲਿਆਣ ਕੇ ਲੀਏ ਬਹੁਤ ਹੀ ਅੱਛੇ ਢੰਗ ਸੇ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਕੇ ਸਵਰੂਪ ਦਰਸ਼ਨ ਪਾਠ ਕਾ ਅਵਲੋਕਨ ਕੀਆ, ਜਿਸੇ ਸੁਣਕਰ ਮਨ ਕੋ ਇਤਨਾ ਹਰਸ਼ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਇਤਨੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਦੂਰ ਦਰਾਜ ਸੇ ਹਜ਼ਾਰੋਂ ਲੋਕ ਜੋ ਹੈ ਇਸ ਪਾਵਨ ਦ੍ਰਿਸ਼ ਕੋ ਦੇਖਣੇ ਕੇ ਲੀਏ ਆ ਰਹੇ ਹੈ। ਤੋ ਕਾਮਨਾ ਕਰਤੇ ਹੈ ਕਿ ਹਮ ਵੀ ਜੋ ਹਮਾਰੇ ਸ਼੍ਰੀ ਨਗਲੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਹਮੇ ਮਾਰਗ ਦਿਖਾਇਆ ਹੈ, ਉਸ ਮਾਰਗ ਪਰ ਚੱਲ ਕਰ ਆਪਣੇ ਮਾਨਵ ਜੀਵਨ ਕਾ ਹਮ ਕਲਿਆਣ ਕਰੇ ਔਰ ਜੋ ਵੀ ਸਦਗ੍ਰਸਤ ਹੈ ਉਸਕੋ ਵੀ ਜੋ ਪ੍ਰੇਰਣਾ ਦੀ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਜੀਵਨ ਕੋ ਹਮ ਜਾਣੇ। ਆਜ ਸਾਪਤਾਹਿਕ ਸ਼੍ਰੀ ਸਵਰੂਪ ਦਰਸ਼ਨ ਗ੍ਰੰਥ ਕਾ ਆਜ ਭੋਗ ਡਾਲਾ ਗਿਆ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਭਵਿਆ ਤਰੀਕੇ ਸੇ ਦਿਵਿਆ ਤਰੀਕੇ ਸੇ ਆਜ ਸ਼੍ਰੀ ਨੰਗਲੀ ਧਾਮ ਮੇਂ ਬੜੇ ਸਤਸੰਗ ਹਾਲ ਮੇਂ ਇਹ ਕਥਾ ਕਾ ਆਯੋਜਨ ਕੀਆ ਗਿਆ ਥਾ ਔਰ ਆਜ ਇਸਕੀ ਸਮਾਪਤੀ ਥੀ। 7 ਦਿਨ ਲਗਾਤਾਰ ਇਹ ਚਲਤਾ ਰਹਾ, ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਸੇ, ਹਰਿਆਣਾ ਸੇ, ਰਾਜਸਥਾਨ ਸੇ, ਉੱਤਰ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਸੇ, ਹਿਮਾਚਲ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਸੇ ਔਰ ਜਹਾਂ ਜਹਾਂ ਵੀ ਕੁਟੀਆ ਹੈ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਕੀ, ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਕੇ ਅੰਦਰ ਜਾਂ ਤੋ ਸੰਤ ਸਵਯਮ ਆਏ ਮਠਾਧੀਸ਼ ਅਧਿਆਕਸ਼ ਔਰ ਜਾਂ ਉਨਕੇ ਪ੍ਰਤੀਨਿਧੀ ਕੇ ਰੂਪ ਮੇਂ ਆਜ ਸ਼੍ਰੀ ਨੰਗਲੀ ਸਾਹਿਬ ਕੇ ਅੰਦਰ ਪੂਰਾ ਭਵਯ ਔਰ ਦਿਵਯ ਆਨੰਦ ਹੈ ਔਰ ਸਭ ਮਜ਼ੇ ਲੈ ਰਹੇ, ਆਨੰਦ ਲੈ ਰਹੇ। ਪੈਗਾ ਤੋ ਇਤਨਾ ਰਸ ਥਾ, ਇਤਨਾ ਆਨੰਦ ਥਾ, ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਕੀ ਇਤਨੀ ਭਵਯ ਲੀਲਾਏ ਗਾਈ ਗਈ 7 ਦਿਨ ਲਗਾਤਾਰ ਔਰ ਆਜ ਸਭੀ ਕੋ ਮੈਂ ਤੋ ਲਾਖ ਲਾਖ ਵਧਾਈ ਦੇਤਾ ਹੂੰ, ਜੋ ਲੋਕ ਆਜ ਕੇ ਦਿਨ ਇਸ ਧਾਮ ਮੇਂ ਹੈ, ਇਸ ਤੀਰਥ ਮੇਂ ਹੈ, ਤੋ ਉਨਕੋ ਸਭ ਕੋ ਲਾਖ ਲਾਖ ਵਧਾਈਆਂ ਔਰ ਆਪ ਕੋ ਵੀ ਲਾਖ ਲਾਖ ਵਧਾਈਆਂ। ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਕੇ ਸਵਰੂਪ ਦਰਸ਼ਨ ਕੀ ਕਥਾ ਜੋ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਤੋ ਗੁਰੂ ਦਰਬਾਰ ਕੇ ਟ੍ਰਸਟ ਕੀ ਔਰ ਸੇ ਹਮਾਰੀ ਸੇਵਾ ਲਗੀ ਹੈ ਲੰਗਰ ਕੀ, ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਕੀ ਕਿਰਪਾ ਸੇ ਬਹੁਤ ਬੜੀਆ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ। ਯਹਾਂ ਪਰ ਆਜ ਇਤਨਾ ਭਵਯ ਆਯੋਜਨ ਕਾ ਹਮਾਰੇ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਕੀ ਪਾਵਨ ਕਥਾ
हमारे श्री गुरु महाराज जी श्री नंगली निवासी भगवान जी की जीवन चरित्र की कथा, उनकी लीलाओं का वर्णन, उस कथा का आज समापन हुआ है, विश्राम हुआ है, भोग डला है। तो उसी उपलक्ष्य में यह जन सैलाब जो संगत का आया हुआ है और श्रद्धालु ऐसे आए हुए हैं जैसे क्षमा जलती है तो परवाने चले आते हैं, सर के बल इश्क के दीवाने चले आते हैं। ये हमारे श्री नंगली निवासी भगवान जी का जीवन चरित्र है और उन्हीं की महिमा का संगीतमय आयोजन किया गया था, जिनके कथा व्यास स्वामी सुरेशानंद जी महाराज। यहाँ पे पूरे भारत से लोग आए हुए हैं, पूरे भारत से संत भक्त सभी आए हुए हैं, बहुत दूर दूर से आए हुए। जन्म जन्म मुनि यतन कराही, अंतराम मुख आवत नाही। जन्म जन्म वास्ते इस घड़ी लोग तरसते हैं कि सानू गुरु महाराज जी महिमा सुनन मिले। उन्हें राम बुलावा भेजिया, दिया कबीरा रोए। जो सुख है सत्संग में वो वैकुंठ रावे। सत्संग में ऐसा सुख है क्योंकि वो घड़ी ऐसी होती है जिसमें हमें उस सत्य से, उस सत्य के साथ जुड़ने का मौका मिलता है। महापुरुष फरमाते हैं कि अगर हम सत्संग में जाकर नहीं भी मान लो अमल करते, तो कहते जैसे एक पत्थर पानी में पड़ा हुआ यदि घुलता नहीं तो कम से कम उतनी देर बैठा है सत्संग में, जितनी देर वो बैठा है उतनी देर वो सूरज की तपस्या तो बचा ही रहता है ना। वेख गुरांदी ऊंची करनी, दासन दासी दिग पैशन। ऐसी गुरु माया की महिमा देखकर अपार हर्षित हो रहा है मन कि पता नहीं हमारे कितने भाग के जन्मों के भाग्य उदय हुए हैं जो गुरु महाराज ने हमें अपने चरणों में बुलाया। बहुत कुछ सुना गुरु महाराज जी, सबसे बड़े गुरु महाराज जी की लीला। गुरु महाराज जी ने क्या संदेश दिया आप आगे कैसे? सिमरन, सिमरन का जोर, सिमरन करो पाओ, हमें सिमरन करके हमें पाओ। श्री सद्गुरुदेव भगवान जी के संपूर्ण जीवन चरित्र पर श्री सद्गुरुदेव दर्शन ग्रंथ का कथा हो रही थी और बड़ा ही दिव्य आनंद आया। सभी महापुरुषों के दर्शन हुए और हमारे जो कथा व्यास हैं, परम आदरणीय परम श्रद्धेय श्री स्वामी सुरेशानंद जी महाराज जो कि पंचकुला निवासी हैं, उनके माध्यम से, उनके मुखारविंद से ये दिव्य कथा का संचलन हुआ है। उनको भी बहुत बहुत हृदय से बधाई और शुभकामनाएं देना चाहूँगा कि गुरु महाराज जी किसी प्रकार से चर्चा पूरे देश विदेश में करते रहें। कहाँ कहाँ से संत पहुँचे आज? पूरे पूरी इंडिया से और देश विदेश से भी संत महापुरुष आए हैं, जैसे पंजाब, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हर जगह से, हर प्रांत से यहाँ संत महापुरुष पधारे हैं। बड़ा ही दिव्य और आनंद का विषय। स्वामी जी का क्या संदेश था? स्वामी जी ने इतने दिन तप किया आगरा में। स्वामी जी का संदेश ये था कि जन जीवन को किस प्रकार से भक्ति पथ पे चलाया जाए। नाम उपदेश का वो ज्योत प्रकाशित किया सबके हृदयों में, संत महापुरुषों के हृदयों में, और वही परंपरा संत महापुरुष घरों में जा करके अपने भक्तों को, संगत को, जन जन मानस को वो उपदेश दे करके उस मार्ग पर चलाया जा रहा है, ताकि वो जो हमारा उद्देश्य है जीवन को, जैसे हमें भगवान ने दिया है और किस प्रकार से इस जीवन का कल्याण हो, इसका उद्देश्य पूरा हो, उसके आधार पर ये यहाँ का सत सनातन धर्म से ही जोड़ करके इसका प्रचार प्रसार होता है। ये गुरुदेव मंदिर का ये उद्देश्य है। आज बहुत बहुत ही विशाल, और मुझे लगता है जब भगवान नारायण की कृपा से ऋषियों के द्वारा भागवत हुई थी धरती पर गंगा के किनारे, देव ऋषि नारद जी उसके मुखिया थे, इसके बाद यदि कोई ऐसा आज के समय में, आज के वातावरण में, आज के आधुनिकीकरण में इतने हजारों की तादाद में साधु केवल एक प्रकल्प को लेकर, एक लड़ी में जुड़ करके, एक सिद्धांत को लेकर, एक विचार को लेकर के अपने शिष्यों का समूह, अपना संपूर्ण संस्था संगठन का समूह लेकर कहीं सम्मिलित हुआ है, तो मेरे नंगली निवासी भगवान का ये दरबार है, नंगली दरबार है। हम शंकराचार्य जी के द्वारा स्थापित 10 नाम संन्यास परंपरा के अंतर्गत आते हैं, जिसमें पूरी गिरी, भारती, सरस्वती, वन, आश्रम, रन आदि आदि नाम हैं। हमारी संस्था के जो संत हैं, हम सब के आगे नाम के आगे पूरी लगता है। हमारे पहले जो प्रवर्तक हुए इस संस्था के स्वामी अद्वैतानंद जी महाराज, जिनको परमहंस कहते हैं, उनके नाम के आगे पूरी है। और जिस स्थान पर हम खड़े हैं अभी, जहां सारा संसार आकर के मस्तक झुकाता है और
समय समय पर दिन त्यौहार मनाए जाते हैं। बहुत सिद्ध स्थान धरती के ऊपर ये पुष्ट है, ऐसी मान्यता है। तो ये नगरी दरबार का जो हमारे गुरु महाराज जी हैं, आराध्य हैं, सारे इतने सारे समाज के वरिष्ठ हैं, तो उनके नाम के आगे भी पूरी लगाया जाता है। मैं इस समय उनका नाम उच्चारण नहीं कर सकता। तो संन्यास परंपरा में अद्वैतवादी उस संगठन में रह करके अद्वैत के सिद्धांत को हमारे बुजुर्गों ने, हमारे महापुरुषों ने, वर्तमान समय के साधु महात्मा भी इसी लड़ी में रह करके नाम की कमाई कर रहे हैं और सेवा, नाम, सुमिरन, सत्संग का प्रचार करके असंख्य जीवों को इस संस्था के साथ जोड़कर वो परमार्थ की कमाई अर्जित कर रहे हैं। तो दरबार के अंदर स्वरूप दर्शन जो हमारे आश्रम के, हमारी संस्था के, हमारे नंगली दरबार संगठन के बहुत लंबी लिस्ट में संतों के नाम हैं, उन सभी संतों का व्यक्तित्व वर्णित करने के लिए कथा के रूप में हमने स्वरूप दर्शन का जो पाठ किया है, ये हमारे गुरु मंदिर का, नंगली दरबार का जो ट्रस्ट है, श्री गुरु मंदिर नंगली तीर्थ ट्रस्ट, हमारे इस ट्रस्ट के सेठी साहब भी मेरे साथ खड़े हुए हैं और अभी हम इस समारोह को विश्राम देकर के आए हैं। तो ट्रस्ट की अनुमति से, ट्रस्ट के मार्गदर्शन में नंगली दरबार की जो सेवा समिति है, जो भक्तों के लिए, साधु संतों के लिए शहर से लेकर गुरु दरबार तक आने की, रहने की, खड़े होने की, पानी पीने की हर सुविधा में हमारे ट्रस्ट के साथ जुड़ करके वो सेवा कर रहे हैं, उसी नंगली दरबार सेवा समिति के हमारे नौजवान भाइयों का ये संकल्प रहा है। और आज मुझे बहुत गर्व है कि मेरे गुरुदेव भगवान ने उन भक्तों का, उन भाइयों का, उन सेवादारों का भाव पूर्ण किया है। बड़ी शान और शौकत के साथ, बड़ी पवित्रता के साथ, बड़े विधि विधान के साथ, बहुत ही पूजा पाठ के साथ आज हमने एक सप्ताह से चल रहे श्री स्वरूप दर्शन संगीत में कथा का विश्राम दिया है। असंख्य प्रेमियों ने इस समारोह का लाभ उठाया है, तो हम वो धन्यवाद देने के लिए गुरु महाराज के चरणों में आए थे कि बहुत बड़ी करुणा कृपा उनकी संतों पर रही है, दरबार पर रही है, नंगली सेवा समिति पर रही है और संपूर्ण संगठन पे रही है कि निर्विघ्न उनकी चौखट से, उनके दरबार से हम निहाल होकर जा रहे हैं, कृत कृत होकर जा रहे हैं। उस कृपा को हम वर्णन नहीं कर सकते। अहोभाग्य है कि हम इस पवित्र बेला में अपने गुरुदेव भगवान के सम्मुख खड़े हैं। आपके चैनल को भी दिल की दुआएं हैं कि आपका परिश्रम सार्थक हो और जो पॉजिटिव मैसेज है हमारे देश का, जो धर्म से जुड़ा है, सेवा से जुड़ा है, परमार्थ से जुड़ा है, ऐसी चीज़ों को आपको ज़रूर कवरेज करना चाहिए और समाज को दिखानी चाहिए। आज के वर्तमान समाज को, आज की पीढ़ियों को सबसे बड़ा संदेश ये है कि हम अपने पूर्वजों के उन साधना को, अपने पूर्वजों के परिश्रम को, अपने उन पूर्वजों की मेहनत को, उनकी त्याग, साधना, तपस्या, सेवा को याद रखें ताकि हमारे जीवन में धर्म का भाव बना रहे, यही उनके लिए संदेश है। बहुत कुछ मिला, सब तो बड़े थे, संस्कार मिले थे संस्कार जेड़ा सानू पछाने, गुरुआ ने बहुत कुछ सिखाया, झुकना सिखाया, बहुत कुछ मिला। 22 साल हो गए जुड़े, 22 साल जुड़े, 22 साल तो तुझ जुड़े हो, और अगर पूर्णमाशिया से जो शुरू कितिया ना आनिया, गुरु महाराज जी ने एवं एवं भगत विखाए, कोई कह रहा है मैं 20 साल तो आ रहा, कोई कह रहा है मैं 10 साल तो आ रहा,
ਉਹੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨੇ ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਸਾਡੇ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਕਟਕਟ ਵਸਦੀ ਆ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸਾਡੇ ਅੰਸਾ ਕਰਦੇ ਆ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹੀ ਰਹਿ ਜਦੋਂ ਪੁਕਾਰੋ ਉਦੋਂ ਹੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਨਾਲ ਖੜੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ ਰੂਹ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ ਪਤਾ ਆ ਕੇ ਮਨੋਕਾਮਨਾ ਪੂਰੀ ਹੋਣੀ ਹੈ ਦੇਖੋ ਬਾਬਾ ਜੀ ਨੇ ਪੁਕਾਰ ਪੂਰੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਮਗਦੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਉੱਚਾ ਦਿੱਤਾ ਦਾਅ ਦਿੱਤੀ ਗੁਰੂ ਦਰਬਾਰੇ ਜਾ ਕੇ ਬਹੁਤ ਮਨ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਸਭ ਦੀ ਮਨੋਕਾਮਨਾ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ ਹਰ ਇੱਕ ਦੇ ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਵਿੱਚ ਸਹਾਇ ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਪ੍ਰਥਮ ਦੇ ਨਾਲ ਪੁਰਸ਼ੋਤਮ ਕੌਸ਼ਿਕ ਸ੍ਰੀ ਨਗਲੀ ਸਾਹਿਬ